हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज हम बनाते हैं घर की पसंदीदा स्वादिष्ट आलू गोभी की सब्जी। सबसे पहले कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम करें, उसमें डालें जीरा। जैसे ही जीरा चटकने लगे डालें बारीक कटी हुई प्याज और सुनहरी होने तक उसे भूनें। अब डालें अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और नमक। मसालों को अच्छे से भून लें। अब डालें कटे हुए आलू और गोभी, अच्छी तरह मिलाएं। ढककर धीमी आंच पर 8 से 10 मिनट तक पकाएं। अंत में डालें गरम मसाला और ऊपर से हरा धनिया। तैयार है गर्मा गर्म आलू गोभी। रोटी या पराठा दोनों के साथ अच्छा लगेगा। ट्राई करें रेसिपी। कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं।